लिया? खाना खा लिया? हाँ ओके, लेट मी शो यू। प्लेट आप उठाएंगी? मैं उठाता हूँ। आपको मैं सिखाऊँ आज यहाँ पर मैं आपको सिखाता हूँ। यू आर ग्रोन वुमेन को मैं सिखाऊँ आज व्हाट यू डू विद योर डिशेज। ओके, यहाँ पर मेरे साथ आप इसको लोगी, इसको अरेंज करोगे। ओके, आप यू आर ग्रोन वुमेन, आपको अपना बर्तन उठाना खुद आना चाहिए। सही है, अरेंज किया, ठीक है। साइड पे ये देखिए, इसको बोलते हैं डिश वॉशर। सही है, खोला, प्लेट डाली, बंद किया, दैट्स इट। समझ आई मैंने क्या सिखाया?